अच्छा अच्छा नहीं मैं नहीं जा रही हूँ, आप आइए मैं आपका स्वागत करूंगी। ये तो लगा के इसी चक्कर में गलत आएंगे, गौरी जी बोलेंगे मेरी गाड़ी का नंबर। वो तो मैंने बोल के गलती कर दी। मैं एक बात कहना चाहती हूँ, हालांकि सच्ची मोहब्बत करना हर किसी के बस की बात नहीं होती है, लेकिन मैं यही कहना चाहूंगी कि तू मेरे पास आ जाता दिवाली ईद बन जाती। क्या बात है, क्या बात। अधर से चूम कर उसके मैं बांसुरिया से तन जाती, मैं दीवानी तो मीरा सी बहुत पहले से हूँ, लेकिन अगर कान्हा कोई होता तो मैं राधा भी बन जाती। क्या बात है, क्या बात है, वाह वाह वाह। और तब ये बात कहती हूँ कि जब सांसों में चंदन महके, बहुत अच्छा गीत, रातों में अंगारे दहके, हवा नशीली लजवंती सी, हौले हौले धड़कन बहके, ऐसे में अधिकार जरा सा कर लेना, हाँ तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना, जब तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना। प्यार की बात इतने ठंडे दिल से नहीं सुनी जाती है। जरा सा कहा है आपने, इसीलिए ये जरा सी बात कह भी कौन रहे हैं। मुझे याद आ रही है अपनी दो पंक्तियां, मैं ज्यादा आगे नहीं बोलूंगी, कि कब्र में पैर लट के प्यार की रिक्वेस्ट करते हैं, इशक के नाम पर बुढ़े बड़ा इन्वेस्ट। नहीं नहीं दादा, आप नहीं कह रही, आप बुढ़े थोड़ी हो। हाँ ना, मुझे कह रही है जी। मारो कहीं लगे वहीं। पढ़ती हूँ सुनेगा। एक प्रेमिका प्रेयसी किस तरह से अधिकार को मांगती अपने संस्कार और संस्कृति के दायरे में। कहती हूँ कि जब सांसों में चंदन महके, रातों में अंगारे दहके, हवा नशीली लजबंती सी, हौले हौले धड़कन बहके, ऐसे में अधिकार जरा सा कर लेना, हाँ तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना, तब तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना, जब सांसों में चंदन महके। गीत का पहला बंद पढ़ती हूँ। जब अक्सर काम की तलाश में हमारे घर के लोग बाहर चले जाते हैं, किस तरह से हमारी माताएं बहनें, एक पत्नी किस तरह से उपमा देती है, उस उपमा को ध्यान में रखिएगा और सुनेगा। जब सांसों में चंदन महके, मैं पानी में प्यासी प्यासी रहती हूँ, तू आवारा बादल तेरी क्या जानू, मैं पानी में प्यासी प्यासी रहती हूँ, तू आवारा बादल तेरी क्या जानू, नदियों की उल्टी धारा में बहती हूँ, तू बंजारा पागल तेरी क्या जानू, बाहों का अभिसार जरा सा कर लेना, हाँ तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना, तब तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना, जब सांसों में चंदन महके, रातों में अंगारे दहके, हवा नशीली लजवंती सी, हौले हौले धड़कन बहके, ऐसे में अधिकार जरा सा कर लेना, हाँ तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना, तब तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना, जब सांसों में चंदन महके। गीत का अंतिम बंद पढ़ती हूँ, जिसको मैंने बहुत मन से लिखा है। ये बात ध्यान में रखते हुए, ये जो चेहरा होता है ना, ये कभी ना कभी बदल जाता है, लेकिन जो सच्ची मोहब्बत होती है वो हमेशा बरकरार रहती है। तब ये बात कहती हूँ। जब सांसों में चंदन महके, दिल का कोई मोल भला क्या जानेगा, हीरा है अनमोल कौन ये मानेगा, दिल का कोई मोल भला क्या जानेगा, हीरा है अनमोल कौन ये मानेगा, जितना मुझ पे आस तू आहे भरता है, क्या कल भी तू मुझको ही पहचानेगा, कहता है श्रृंगार जरा सा कर लेना, हाँ तुम
मुझको प्यार जरा सा कर लेना, तब तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना। जब सांसों में चंदन महके, रातों में अंगारे दहके, हवा नशीली लजवंती सी, हौले हौले धड़कन बहके, ऐसे में अधिकार जरा सा कर लेना। हाँ तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना, तब तुम मुझको प्यार जरा सा कर लेना। शानदार। एक छोटी सी बच्ची, लगातार आपने देखा होगा, आप कहीं ना कहीं थके होंगे, रुके होंगे, लेकिन उस बच्ची ने ना अपना चहलकदमी करना बंद किया, ना सबकी कविताओं पे झूमना बंद किया। मैं डायरेक्ट ये नहीं कहूंगी उसके लिए ताली बजाएं, चार पंक्तियों में उसका सम्मान मैं करना चाहूंगी, तब दिल खोल करके उसका सम्मान कीजिएगा कि विधाता भी जिसे पानी की खातिर खूब रोता है, विधाता भी जिसे पाने की खातिर खूब रोता है, नियंता सृष्टि का प्रारंभ जिसके द्वार सोता है, ये गुलशन की महकती खुशबुएं कहती जमाने से, जहां पर बेटियां होती वहीं पर स्वर्ग होता है। और हमारे देश में जब भांति भांति की दृष्टि लोग रख के भांति भांति की बात कहते हैं, तो भांति भांति की लड़कियां भांति भांति के जवाब देना भी जानती है कुछ इस तरह से। कृष्ण की निगाह से निहार जो तनिक भी तो सुध बुध भूल राधा रानी बन जाएगी। कृष्ण की निगाह से निहार जो तनिक भी तो सुध बुध भूल राधा रानी बन जाएगी। प्रेम भक्ति भावना में विष भी पिएगी, हंस गाएगी तो मेरा सी दीवानी बन जाएगी। प्रेम भक्ति भावना में विष भी पिएगी, हंस गाएगी तो मेरा सी दीवानी बन जाएगी। देश पे कुदृष्टि यदि डाली जो विदेशियों ने, रण बीच झांसी वाली रानी बन जाएगी। गौरी तो है शिव की अनन्य सेविका, परंतु गौरी तो है शिव की अनन्य सेविका, परंतु अस्मिता लुटेगी तो भवानी बन जाएगी। गौरी तो है शिव की अनन्य सेविका, परंतु अस्मिता लुटेगी तो भवानी बन जाएगी। अस्मिता लुटेगी तो भवानी बन जाएगी। और चलते चलते मैं केवल इतना कहना चाहती हूँ, न मैं डर से निकलती हूँ, न मैं भय से निकलती हूँ, जो है संगीत लहरों में उसी लय से निकलती हूँ, कि जिसकी बूंद भर ही चीर दे चट्टान का सीना, उसी गंगा की बेटी हूँ, हिमालय से निकलती हूँ। क्या बात है, क्या बात है गौरी जी, वाह वाह वाह।